नमस्कार दोस्तों, ये देखिए पुरानी मशीन है और ये एक तो शोर बहुत ज्यादा करती है और बिल्कुल भी सिलाई नहीं करती और कपड़े को भी आगे नहीं खींचती। तो इसमें क्या प्रॉब्लम है, आज इसको ठीक करेंगे। आप भी सीखिए क्योंकि अक्सर पुरानी मशीनों में कोई ना कोई प्रॉब्लम हो ही जाती है। तो वीडियो को पूरा देखें। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पहले दोस्तों देखिए, मैं इसको खाली चलाता हूं तो कितना शोर ये मशीन करती है। क्या इतना शोर के बावजूद आप सिलाई करना चाहेंगे? अगर सिलाई मशीन ठीक सिलाई कर रही है तब भी इतना शोर के साथ सिलाई करना संभव नहीं है, क्योंकि हमारा जो है मूड खराब हो जाता है। तो अब इसमें मैं धागा डालता हूं और सिलाई भी कर दिखाता हूं। मैं धागा डाल लूं। अब इस पर धागा डाल लिया मैं, देखिए चलाकर दिखाता हूं। तो ये कपड़े को बिल्कुल नहीं खींच रही और ना ही नीचे का धागा ले रही है। अब देखिए कपड़े पर नहीं चलती और नीचे का धागा हमारा ये है, तो ये देख सकते हैं नीचे का धागा बिल्कुल नहीं उठाती। तो इसमें क्या समस्या हो गई है, तो इसको सबसे पहले हम क्या करेंगे, नीचे देखेंगे। दोस्तों सबसे पहले हमें शटल चेक करेंगे। देखिए कोई शटल हिलता है कई बार, तो इसका शटल तो नहीं हिल रहा, ठीक है, लेकिन इसमें धागा भी कोई नहीं नजर आ रहा कि धागा फंसा हुआ है। तो समस्या कहां पर, सबसे पहले ये पुर्जे देखते हैं हम। देखिए तो ये देख सकते हैं पुर्जे इसके चलने के साथ साथ ये लॉक होते हैं, ये घिस जाते हैं क्योंकि इसके अंदर ओनर ने तेल नहीं दिया कई दिनों से। ये देख सकते हैं यहाँ से और यहाँ से भी देखिए, ये देख सकते हैं ये लॉक है लोहे का, आपको पता है ऐसे चलती है मशीन, तो ये घिस जाते हैं। और ये राउड भी देख सकते हैं आप, ये भी हमारी रोड है बिल्कुल लूज हो गई है। ये कपड़े को पीछे खींचने का काम करती है, ये लूज हो गई है तो इसका मशीन का सारी का बैलेंस बिगड़ गया है, इसीलिए मशीन शोर करती है। क्योंकि ये पुर्जे है देखिए ऐसे चलती है जब खड़क खड़क बोलते हैं, और इसीलिए ये मशीन सिलाई नहीं करती। तो ये देख सकते हैं बिल्कुल भी, देख सकते हैं कितनी लूजिंग इनके अंदर आ गई है, क्योंकि ये जो गोलियां होती है घिस जाती है। आप ये गलती कभी ना करें, मशीन जब भी चलाएं ऑयल देकर ही चलाएं। तो ये सूखी चलने की वजह से ऐसा हुआ है। तो अब इनको कैसे ठीक करना है, वीडियो को पूरा देख लो। अब सबसे पहले हमें कोई चाबी ले लेनी है जो इनके अंदर लग जाए। देखिए ये मेरी के अंदर 14 नंबर लग रही है, तो ये चाबी मैं लाता हूं और इसको ऐसे लूज कर लेनी है। ठीक है, ये लूज हो गया हमारा। अब इसको हम, ये पेच होता है इसको टाइट करेंगे, ठीक है, और इसको भी टाइट करेंगे और इधर वाला भी करेंगे। एक साइड से नहीं करना, नहीं तो फिर बैलेंस बिगड़ जाएगा, क्योंकि ये दोनों तरफ से घिसा हुआ है। तो इसको भी हम यूज कर लेंगे। अब इसको टाइट करेंगे। ये पेच देख सकते हैं बाहर की तरफ चला गया, अगर ये यहाँ रहेगा तो टाइट नहीं होगा, इसको ऐसे यूज कर लेना है, ठीक है। और इसको टाइट करना है ऐसे और हिलाकर देखना है। ये हमारा ठीक हो गया है, इसको हम टाइट करेंगे, पूरा टाइट कर देना है। थोड़ी लूजिंग है, थोड़ा इसको और करेंगे, बस थोड़ी लूजिंग रहनी चाहिए। ये नहीं कि बिल्कुल ही टाइट कर दें, जैसे कि बिल्कुल टाइट कर देंगे तो ये बिल्कुल भी नहीं हिलेगा। देख सकते हैं मशीन भारी हो जाएगी और सही नहीं चलेगी। इतनी लूजिंग रहनी चाहिए इसके अंदर, ठीक है। तो इसको टाइट करेंगे हम। अब टाइट करते समय आपको यहाँ पर भी पेचकस लगा लेना है, नहीं तो ये साथ में घूम जाता है। अब इसको ऐसे मैं टाइट करूंगा। अब ये हमारा ठीक हो गया, देख सकते हैं ज्यादा लूजिंग नहीं है। अब इस पे आ जाएंगे, तो ये भी लूज है, तो इसको यहां से हम सबसे पहले पेच को लूज करेंगे। और इसको देखिए अंदर ये लॉक होता है, इस प्रकार का नट होता है, इसको ऐसे टाइट करेंगे। ये हमारा टाइट हो गया है। इसको दोबारा से ऊपर वाले पेज को ऐसे टाइट कर देना है। इसको ऐसे टाइट करते समय ये ध्यान रखना है ये साथ में नहीं घूमना चाहिए। अगर ये साथ में घूम रहा तो यहाँ पर पेचकस लगा दो। अब इसको मैं
टाइट कर देता हूं। तब तीसरी रोड देखते हैं। तीसरी रोड ये है दोस्तों, ठीक है। अब तो इसका क्या करेंगे, तो एक तो ये पेच है इसका और एक यहां पर ये पेच है। अब इसको दोस्तों हम लूज करेंगे, ठीक है। मशीन पर दाब रखनी है। ये हमारा लूज हो गया है। अब ये दोनों तरफ से राड लूज है तो इसको आधा आधा टाइट करेंगे। ये इतना यहां से कर दिया मैंने और पेच को टाइट कर देंगे और इस पेच को साथ के साथ टाइट कर देना है, नहीं तो ये लूजिंग रह जाएगा तो समस्या हो जाएगी। पूरा टाइट कर देना है, ठीक है। अब ये रोड हमारी आधी लूजिंग खत्म हो गई है। अब यहां से करेंगे, ठीक है। इस पेच को खोलना है। ये इतना लूज कर लिया है, ठीक है। अब इसको पेचकस लगाओ, यहां पर कट होता है देखिए अंदर वाले के, और ऐसे टाइट करेंगे। हिलाकर देख लेना साथ के साथ, बहुत ज्यादा लूजिंग है इसमें। बस अब ये सही हो गया है। अब इस नट को हम दोबारा से टाइट कर देंगे। अब इसकी जो पेच की सेटिंग मैंने कर दी है तो देखते हैं, देख सकते हैं थोड़ी सी लूजिंग, क्योंकि इतनी लूजिंग रहनी चाहिए। और इसमें भी देख सकते हैं मामूली ही लूजिंग है और इसमें भी बस इतनी लूजिंग रहनी चाहिए। इसकी सेटिंग नीचे से सही हो गई है। पहले दोस्तों मशीन नीचे बहुत ज्यादा शोर करती थी, अब चलाकर मैं दिखाता हूं। अब शोर जो हमारा यहाँ पर हत्ती जो लूज है इसकी वजह से ही, बाकी नीचे का शोर खत्म हो गया है। तो देख सकते हैं जो भी शोर है हमारा इस नत्थी का है, बाकी नीचे का हमारा जो पुर्जे लूज थे वो ठीक हो गए हैं। अब इसमें मैं धागा डाल लेता हूं। अब दोस्तों सिर्फ मैंने इसके जो नीचे के पुर्जे हैं वो टाइट किए हैं, बाकी कोई भी सेटिंग नहीं की है। जो पहले सेटिंग थी वही है। अब मैं आपको चलाकर दिखाता हूं। पहले मशीन सिलाई भी नहीं कर रही थी और कपड़े को भी आगे नहीं खींच रही थी, तो कोई भी सेटिंग और अलग से मैंने नहीं की है। तो अब देखिए, तो ये देख सकते हैं आप, सिलाई दिखा देता हूं मैं आपको। मशीन ने कपड़ा भी आसानी से पीछे खींच लिया है और सिलाई देख सकते हैं, कोई भी टेप नहीं है, जबकि पहले एक भी टांका नहीं ले रही थी। और नीचे की सिलाई भी आप देख सकते हैं, बिल्कुल साफ और क्लियर सिलाई आ गई है। क्या दोस्तों की, जैसे कि देखिए क्या था, ये सभी पुर्जे लूज होने की वजह से जो धागा था वो मशीन नहीं उठा पा रही थी, क्योंकि जो सारी सेटिंग है इधर उधर हो गई थी। और ये जो दंदराल है हमारी, ये नीचे गई हुई थी, इसकी वजह से लूज होने की वजह से ज्यादा नीचे पड़ी हुई थी। अब अपने आप सेट हो गई है। और अगर फिर भी आपकी मशीन कपड़ा ना खींचे तो इस पर भी मैंने काफी वीडियो बना रखी है कि कपड़ा नहीं खींचे तो इसको थोड़ा दांदे को ऊंचा उठाना होता है। लेकिन अब इसकी नॉर्मल है तो इसके साथ मैं कोई छेड़खानी नहीं करूंगा। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, सिलाई मशीन हमारी बिल्कुल ठीक हो गई है। आपको वीडियो कैसे लगी, ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें।